हेलो दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि दोस्तों यहाँ पर अगर आप लोग कॉल में बात करते हैं तो कॉल में आपका फ़ोन से आवाज़ नहीं आता है, ठीक है। बट अगर आप लोग नॉर्मली अपने फ़ोन में वीडियो देखते हैं तो उस टाइम पर आपको अपने फ़ोन में आवाज़ यहाँ पर सुनाई देता है, ठीक है। यानी कि ना, जो आपका फ़ोन का स्पीकर है वो कॉल में वर्क नहीं करता है। और नॉर्मली जब आप लोग वीडियोस वगैरह प्ले करते हैं, देखते हैं तो वहाँ पर वर्क करता है। तो इस प्रॉब्लम को कैसे ठीक करेंगे तो इसके बारे में मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। तो यहाँ पर आपको सबसे पहले क्या करना है दोस्तों, सबसे पहले आप लोग यहाँ पर सबसे पहले ना आप लोग अपने फ़ोन को एक बार रिस्टार्ट करिए, ठीक है। क्योंकि कभी कभी ना ये प्रॉब्लम देखने को मिलती है, जो रिस्टार्ट करने से प्रॉब्लम सॉल्व हो जाता है। तो एक बार ट्राई करके ज़रूर देखिएगा। उसके बाद यहाँ पर आपको करना क्या है, यहाँ पर आपको जाना है अपने फ़ोन के सेटिंग्स में। और सेटिंग्स में आने के बाद यहाँ पर आप लोग जाइए एप्लीकेशन में। और उसके बाद यहाँ पर आपको सी ऑल एप्लीकेशन में क्लिक करना है। देन यहाँ पर आपको सर्च बार दिखेगा, तो सर्च बार में आप लोग इस तरीके से फ़ोन लिखिए। फ़ोन लिखने के बाद ये जो आपके फ़ोन का डायलर है वो यहाँ पर आएगा, तो आपको उसको ओपन करना है। ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको इस तरीके से दिखाई देगा। तो दोस्तों यहाँ पर आपको ये जो परमिशन का ऑप्शन है ना, यहाँ पर आप लोग क्लिक करिए। उसके बाद यहाँ पर आपको नीचे में एक ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा, यहाँ पर आप देख सकते हैं माइक्रोफोन का। तो दोस्तों माइक्रोफोन का जो ऑप्शन है उसको आपको क्लिक करना है, ठीक है। तो क्लिक करिए। अब यहाँ पर इस तरीके से दिखाई दे रहा है, तो यहाँ पर आपको इसको अलाउ करना होगा, ठीक है। तो यहाँ पर काफ़ी सारे लोग क्या करते हैं ना, ये जो ऑप्शन है माइक्रोफोन का उसको डोंट अलाउ क्लिक करते हैं, यानी कि उसको अलाउ ही नहीं करते हैं। तो इससे क्या होता है कि आप जब भी कॉल पे बात करते हैं, तो कॉल में बात करते हैं तो फिर यहाँ पर उस टाइम पर आपके फ़ोन का जो माइक है वो वर्क नहीं करता है दोस्तों, क्योंकि आपने यहाँ पर माइक्रोफोन का जो परमिशन है उसको अलाउ ही नहीं किया है। तो आपको क्या करना है, यहाँ पर जो माइक्रोफोन का परमिशन है उसको आपको अलाउ करना है, ताकि आपके फ़ोन में माइक्रोफोन अच्छे से वर्क करे और आपका आवाज़ सामने वाले तक जा सके, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों ये अगर आप अलाउ नहीं करेंगे ना, इसीलिए जब आप लोग वीडियो देखते हैं नॉर्मली तो उस टाइम पर आपके फ़ोन में आवाज़ आता था, लेकिन जब कॉल कर रहे होते थे तो उस टाइम पर नहीं आता था। वो इसीलिए आता है, ठीक है, प्रॉब्लम आपको। तो इसको अलाउ करने के बाद आप लोग बेसिकली यहाँ पे जो भी परमिशन मांग रहा है सभी परमिशंस को अलाउ कर लीजिए, ताकि आपको बाद में कोई दिक्कत ना हो। और बैक आ जाइए। बैक आने के बाद अगर आपको फिर भी प्रॉब्लम आता है तो आप लोग एक बार फोर्स स्टॉप कर लीजिएगा। फोर्स स्टॉप करेंगे ना तो इससे पूरा ऐप रीसेट हो जाता है। तो अगर इस एप्लीकेशन से रिलेटेड आपको कोई प्रॉब्लम आता है तो आप लोग फोर्स स्टॉप करिए, पूरा ऐप रीसेट हो जाएगा। फिर उसके बाद आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगा। और दोस्तों अगर आपको कोई प्रॉब्लम है, किसी चीज़ के बारे में जानना है अपने फ़ोन के सेटिंग्स के बारे में, तो आप लोग मेरे को कमेंट करके बताइए, ताकि आपके लिए मैं वीडियो बना सकूं। तो कमेंट ज़रूर कीजिएगा।